नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल एसबी मेडिसिन में। आज अपन बात करने वाले हैं टसिन डीएमआर पेडियाट्रिक कफ साइरप के बारे में। टसिन डीएमआर पेडियाट्रिक कफ साइरप सिनकेम लेबोरेटरीज का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है, जिसकी प्राइस है 73 रुपये पर पैक। ये 50 ml के प्लास्टिक बेस के पैकिंग में होता है, जिसका कंटेंट्स होता है डेक्स्ट्रोमेथार्फन हाइड्रोब्रोमाइड होता है इसमें 5 mg, सेट्राजिन होता है इसमें 1.25 mg, फिनाइलएफ्राइन होता है इसमें 2.5 mg, एम्ब्रोक्सोल होता है इसमें 7.5 mg, गुआफेंसिन होता है इसमें 25 mg और सोडियम साइट्रेट होता है इसमें 25 mg। इसका यूज़ आप डॉक्टर की सलाह से करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। ये साइरप आपको डॉक्टर के प्रिस्क्राइब पे सभी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगी। टसिन डीएमआर पेडियाट्रिक साइरप एक एंटी कफ साइरप है, जिसे बच्चों में यूज़ किया जाता है। जैसे कि अगर बच्चे को खांसी चल रही है तब इसका यूज़ बच्चे के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। और भी अगर बच्चे को नाक बहने, छींकने, गले में खराश या फिर गले में दर्द और चुभन जैसा महसूस हो रहा है, आंखों में खुजली चलना, आंखों से पानी आना, या फिर उसको श्वसन संबंधी समस्याएं, या फिर उसको बलगम वाली खांसी की शिकायतें, तब भी ऐसी सभी समस्याओं में ये साइरप एक बेहतरीन ऑप्शन है। इस साइरप में होने वाला एम्ब्रोक्सोल एक म्यूकोलाइटिक है, जो कफ को पतला कर उसकी चिपचिपाहट को कम कर देता है और खांसी के साथ उसे बाहर निकालने में हेल्प करता है। और सेट्राजिन एक एंटी एलर्जिक है, जो कि एलर्जी के लक्षणों जैसे कि नाक बहने, छींकने, आंख में पानी आना जैसे लक्षणों से राहत दिलाता है। डेक्स्ट्रोमेथार्फन एक कफ सप्रेसेंट है, जो कि ब्रेन सेंटर में कफ सेंटर की एक्टिविटी को कम करता है। गुआफेंसिन एक एक्सपेक्टोरेंट है और फिनाइलएफ्राइन एक नजल डिकेंजेस्टेंट है, जो कि नाक की छोटे ब्लड वेसल को सिकुड़कर बंद नाक से राहत दिलाता है। तो हम कह सकते हैं कि अगर आपका बच्चा सामान्य सर्दी जुकाम, सूखी खांसी या बलगम वाली खांसी और एलर्जी से परेशान है, तो आप यूज़ करें टसिन डीएमआर पेडियाट्रिक कफ साइरप। इसका यूज़ आपके बच्चे को बहुत जल्द और बहुत अच्छा आराम दिलाएगा। जान लेते हैं इस साइरप के सावधानियों के बारे में। तो अगर आपके बच्चे को जन्म से कोई भी दोष है, उसे लीवर या किडनी डिसीज़ है या फिर कोई भी सीवियर डिसीज़ है, तब ऐसे में इसका यूज़ करने से पहले आप डॉक्टर से सलाह जरूर लें, उसके बाद आप इसका यूज़ करें। डोज की अगर अपन बात करें तो नॉर्मली छोटे बच्चों में से 2.5 से 5 ml सुबह शाम और बड़े बच्चों में से 5 से 7.5 ml सुबह शाम आपको देने को कहा जाता है। पर अलग अलग मरीज और उनकी कंडीशंस पे डिपेंड करता है कि इसका वास्तव में डोज कितना होगा। तो जितना और जैसे आपके डॉक्टर ने बताएं वैसे आप इसका यूज़ करें। बात कर लेते हैं इसके होने वाले साइड इफेक्ट के बारे में। तो जो कॉमन साइड इफेक्ट आपको नजर आ सकते हैं वो हैं डायरिया होना, उल्टी जी घबराना, भूख की कमी और पेट खराब हो सकता है। वैसे ये साइड इफेक्ट कुछ टाइम के लिए होते हैं, कुछ टाइम बाद अपने आप ठीक हो जाते हैं। हाँ, अगर आपको इनके अलावा कोई अदर कंडीशंस क्रिएट होती हैं, तब ऐसे में आप इसका यूज़ बंद करें और तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।